हेलो दोस्तों, देखिए और बताइए केक कैसा लग रहा है। ये केक कल मेरे पास ऑर्डर आया 5 नंबर केक बनाने का। पहले तो देखते मैं मना कर दिया क्योंकि मुझे लगा इतना बड़ा ब्रेड कहाँ से लाएंगे। फिर मैंने प्लान किया कि मंजीत वाले के यहाँ से लेकर आते हैं, लेकिन मंजीत वाले के यहाँ भी नहीं मिल पाया। गार्जियंस को मैंने मना किया तो उन्होंने कहा कि जो आपको अच्छा लगे वो आप बना दीजिएगा। फिर भी मेरे मन में है कि नहीं, जो ऑर्डर आया है कस्टमर का मैं वही केक दूँगा। फिर मैं गया और उसी शेप का मैं ब्रेड बनाने के लिए अपने ओवन के साइज़ का मैंने ब्रेड बनाने के लिए पहले जाकर उसका क्या नाम है शेप, उसी शेप में मैंने बर्तन लाया। फिर मैं ब्रेड बैठाया और फिर मैं डिज़ाइन बनाया। ये ऑर्डर का था और ये मेरा बना हुआ डिज़ाइन है। आप बताइए कैसा लग रहा है और कैसा। मैंने तो पूरी कोशिश किया कि वैसा शेप दे पाऊँ। फाउंटेन से लेकर कई चीज़ें मैंने यूज़ किया। आप आइए और कैसा लग रहा है।